ओए ये सर को क्या हो गया? इस सर को क्या हो गया? सर रेलवे लाइन के नीचे सोया हुआ है। सर क्या हो गया? सर में से तो बहुत गंदी स्मेल क्या आ हो रही है। गया? लगता है सर ने पी हुई इसके है। अंदर रुको तो अभी आपकी स्मेल कंप्लेंट मार आपके रहा। सीनियर को करता हूँ। अब तू गया बेटा, अभी अब सीनियर देख तू। ऑफिसर को कॉल करते हैं। हेलो सर, एक बार फटाफट से रेलवे ट्रैक पे आ जाओ। यहाँ पे एक पुलिस वाला पी के पड़ा है। पी के पड़ा हुआ है। हाँ भाई क्या बात होगी? अरे सर ये देखो आपके स्टाफ का बंदा पी के पटरियों पे पड़ा है। पी के ट्रेन आ पड़ा जल्दी हुआ दो। हाँ यार बात तो तू सही कह रहा है, इसको तो अभी नौकरी से निकालता हूँ। रुको, इसका- हेलो सर, इसका सस्पेंशन लेटर तैयार कराओ और जिसने इसको उसका पकड़वाया भी उसका नाम नाम दिलवाओ। दिलवाओ। अरे सर मेरे को कोई नाम नहीं मुझे चाहिए। आप बस नाम इनको है। बोल दो मेरा चैनल ये सब्सक्राइब करके मेरे सब्सक्राइब 30 कर मिलियन कंप्लीट करवा दें। तो गाइस ये जल्दी से नीचे सब्सक्राइब। सब्सक्राइब वाला बटन दबाओ और इसके 30 मिलियन कंप्लीट